बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम डियर स्टूडेंट्स, आज हमारा जो है वो टाइपिंग डे है। यहाँ पर कुछ जो है वो स्टूडेंट्स मेरे पास मौजूद हैं। इनसे जो है वो आज हम टाइपिंग का पहला टेस्ट लेने वाले हैं। आज हम जो है वो इनसे होम रॉ का टेस्ट लेंगे। अभी जो है वो सबसे पहले जो है वो अली रज़ा मेरे पास है। अली रज़ा टाइपिंग करेगा। हम देखते हैं कि अली रज़ा जो है वो क्या परफॉर्मेंस देता है। जैसे जैसे अली रज़ा जो है वो टाइपिंग करता रहेगा, साथ हम मौजूद दूसरे बच्चों से हम बेसिक सवालात पूछते रहेंगे जो इन्होंने क्लास के अंदर पढ़े हुए हैं, कोर्स के अंदर। ठीक है जी। होम रॉ के ऊपर मैं बेटा क्लिक कर देता हूँ। यहाँ पर होम रॉ मेरे पास जो है वो ओपन हो गई है। यहाँ पर बेसिक तो ये तरीका है कि नॉर्मल के अंदर भी हम टेस्ट लेते हैं, फिर हम जो है वो लॉन्ग के अंदर टेस्ट लेते हैं, फिर एक्स्ट्रा लॉन्ग के अंदर टेस्ट लेते हैं। लेकिन हम यहाँ पर सिर्फ लॉन्ग पर आपको प्रैक्टिस करने के लिए कहेंगे। रेडी हैं आप? अली रज़ा रेडी हैं बेटा? कीबोर्ड किधर है आपको वाला? अच्छा, ये कीबोर्ड यहाँ लगा लें। अभी ये बोर्ड जो है वो प्ले हो जाएगा अली रज़ा को हम टाइपिंग करने के लिए। जी अली रज़ा, अगर आप रेडी हैं तो बेटा स्टार्ट करें। ये उठा लें। ठीक है उठा लें। शाबाश। कीबोर्ड चला है आपका? अच्छा, 1 मिनट। अच्छा, अब चल गया, लेकिन 1 मिनट फिर 1 मिनट जी। अब अगर आप रेडी हैं तो अपनी जो है वो टाइपिंग स्टार्ट कर दें। शाबाश जी, वेलकम। ठीक है। अच्छा, तरीकाकार इसका ये है कि अगर आप इसमें कोई गलती करेंगे और उसको ठीक नहीं करेंगे तो हम 1 नंबर माइनस कर देंगे। आप लोग इसको जानते ही हैं। ठीक है, शाबाश। अली रज़ा टाइपिंग कर रहा है, इसके साथ साथ मैं सवाल पूछ लूँ किसी से। छोटे अली रज़ा से सवाल पूछ ले या हाफिज़ साहब आपसे पूछ ले? अच्छा हाफिज़ साहब, आप मुझे ये बताएं कि टास्क बार क्या होता है? दोबारा से बता। अच्छा जी, रुके, अभी इस पे बात करेंगे। टाइपिंग हमारी ख़त्म हो गई है। ये जो है वो आ गया है 44 वर्ड पर मिनट। 44 जो है वो 4 आप लोगों ने 4 अली रज़ा आपने जो है वो 8 सॉरी मिस्टेक की हैं, लेकिन 8 की 8 आपने ठीक कर ली हैं। लिहाजा स्कोर हम जो है वो यहाँ पर 44 ही रखेंगे। ठीक है, 44 नोट कर लें जी। यहाँ पर अली रज़ा की जो है वो टाइपिंग जो है वो कंप्लीट हो गई है। जल्दी नहीं होगी ये 40 सेकंड के अंदर। ये नॉर्मल थी, ये लॉन्ग नहीं की है हमने। अच्छा, लॉन्ग पे लेना था यार, नॉर्मल तो जो है वो छोटी रह गई है। लॉन्ग पे आ जाएं दोबारा। आप ऐसा करें, यहाँ से दोबारा आए बेटा लॉन्ग पे, ताकि एक दफ़ा ये जो है वो 44 नोट कर लें। 44 जो है। ठीक है, रेडी हैं तो स्टार्ट करें। शाबाश। हेलो, वालेकुम सलाम जी बेटा। जी बेटा जी। हेलो हेलो। शाबाश। हेलो, वालेकुम सलाम जी बेटा। हाँ जी, दोपहर को हाँ आएगा तकरीबन ये 2:30 बजे 2:30 बजे। वेरी गुड, शाबाश। ये तो जो है वो स्पीड अब पहले से भी बेहतर आई है। शाबाश अली रज़ा। ठीक है, इसका मतलब पहले जो है वो आप प्रेशर में थे, अब आप सही जो है वो टाइप किया। ये भी नोट कर लें जी।
यहाँ पर फाइनल कर दें आप जो है वो 3 दफ़ा वैसे हम लिखवाते हैं, तीसरी दफ़ा बाद में लिखवाते हैं, फिर इसकी एवरेज निकालते हैं। 48 वर्ड पर मिनट आपकी जो है वो टाइपिंग स्पीड है। ठीक है, इसे रोक देते हैं जी फिलहाल, और इसके बाद हम बढ़ेंगे कारी साहब की तरफ। खैर यहाँ पर स्टॉप कर देते हैं इसको।